नाज़रीन, अगर आप लोग भी चाहते हैं कि आपका पाकिस्तान में जो सीलिंग फैन पंखा है अगर वो आपका 100 वाट से 30 वाट पे कन्वर्ट हो जाए तो क्या ही मजा आ जाए। आपको बताने वाला हूँ कि कैसे होगा और इसको आप कैसे कर सकते हैं। मैं आपके लिए लाया हूँ एक रिप्लेसमेंट किट जिसके अंदर आपको ये स्टेटर मिलेगा, ये है कॉपर माइंड के अंदर और 12 स्लॉट के अंदर, और ये इलेक्ट्रिक शीट से बना हुआ है। उसके अलावा आपको मिलेगा इसके अंदर एक मैग्नेट, उसके अलावा आपको मिलेगा आरएफ रिमोट, ठीक है, ये डिस्प्ले के अंदर है। उसके अलावा आपको मिलेगी एक किट जो कि सिर्फ और सिर्फ 30 वाट पे चलती है। लोएस्ट अगर आप इसको एक स्पीड पे चलाएंगे तो ये आपका 5 वाट पे चलेगा। उसके अलावा आपको ये एक मिलेगा कवर। अगर ये आप लोग ऑर्डर करना चाहते हैं पूरा सेट तो हमारी वेबसाइट विजिट करके ऑर्डर कर सकते हैं। ऑल ओवर पाकिस्तान डिलीवरी अवेलेबल है, कैश ऑन डिलीवरी पे आपको मिल जाएगा। उसके अलावा अगर आप हमसे स्टॉक वगैरह लेना चाहते हैं तो आपको स्टॉक भी मिल जाएगा। मैं मिलता हूँ आपकी इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।